खड़े हो, गुड बॉय, बस डन। ढीला छोड़ना नहीं छोड़ा गया। रिलैक्स। हाँ ना, मुझे पता है इसलिए तो रुक गया था। तो मैंने बिल्कुल कोई पावर यूज नहीं करी, राइट? बस समझ आया, मैंने पावर यूज नहीं की। अब मैं राइट साइड फिर करूंगा, ओके? आप डरे नहीं, रिलैक्स। हाँ, ढीला। बस देखो, मैंने जोर भी नहीं लगाया, बिकॉज नाउ यू आर अफ्रेड, सो देयर इज नो नीड कि मैं कोई फोर्सफुली काम करूं। याद रहे, हाँ, आपकी कमर में पहले पेन थी थोड़ी सी जब आप इधर आए थे, अब तो नहीं है। नहीं, अब बोला ने मेरे हाथ से ठीक करवाई, ऐसे ही है। जी, फिर भी डर रहा है यार मेरे से, जाती नहीं है बस। कुछ। खड़े हो। हाँ ना, मुझे पता है, मैंने भी नीचे से सही किया, ये जरूरी है, इसलिए आपको बिठाया। आप समझ रहे थे भाई ऐसी रंगबाजी कर रहे हैं, मैं कुछ कर दूंगा, इसको जाने से पहले एक सेशन दे दूंगा ना। भाई तेरी मेहरबानी, ऐसा कोई चक्कर नहीं। हाँ, गुड बॉय, बस डन। पूरा एक चीज पूरा हो गया, अब ओके। हाँ, आप बताएं, आप ये कैसा फील कर रहे हैं? हाउ इज योर एक्सपीरियंस राणा साहब? पहले तो मैं वीडियोस में देखता था और मुझे लग रहा था कि ये कुछ इस तरह का नहीं होता, सब एडिट वगैरह करते हैं। पर जिस तरह आज मेरे वो जैसे पंजाबी में हम वो अक्सर जो यूज़ करते हैं, जी। क्योंकि हम किसी स्पेशलिस्ट के पास नहीं जाते, वो जी। कड़ाके वगैरह कहते हैं जी, घर में हाँ। भी। वो अक्सर दोस्त कहते हैं हाँ यार हाँ, पीछे इधर से निकाल दें, हाँ। इधर निकाल दूं, पीछे से उठाकर वो अक्सर पेन दोबारा 3-3 मेरे 4 पास ऐसे लोग भी आते हैं, हाँ दोस्त आज तेरी गर्दन कर दूं, सारी जी। जिंदगी बर्बाद होगी, उसके दोस्त ने उसकी वो गर्दन मेरे की। दोस्त ने एक ऐसा ही है, वो उस्मान मेरा दोस्त है, वो अनप्रोफेशनल लोग। जी। उसने इस तरह किया तो मेरे पेन वो स्टार्ट हो गई थी, तो इसलिए मैंने आपको कहा वो अब पेन शुक्र है अल्लाह का। अल्हम्दुलिल्लाह, अब हम नहीं छोड़ेंगे आपको, अल्लाह खैर करे, आप आए, हम आपका और बेहतर करेंगे इंशाल्लाह। अब ये बता दीजिए कि पेन होती किस वजह से है? पेन इस वजह से होती है कि अगर मैं मजाक में कुछ और कहता तो आप और हम बहुत हंसते। पेन, जिस तरह मैंने आपको बताया कि हमारी बुरी आदतें हैं जी, जी। फॉर ग्रांटेड लेने की। जी, जी। जैसे कि हम ऐसे करके टीवी देखते हैं, दानिश को मरते हुए आधा घंटा ऐसे देखते हैं और बैठे रहते हैं, मोबाइल गलत यूज़ करते हैं, स्लाउच करके बैठे रहते हैं, ऐसे करके बैठ जाते हैं, सीधा बैठे नहीं, ऐसे करके बैठ जाते हैं, ऐसे करके बैठ जाते हैं। तो आप इसको गलत यूज़ कर रहे हो, तो इसकी वजह से आपकी बॉडी में चेंजिंग आना शुरू हो जाती है और को मसल्स को कुछ को आदत पड़ जाती है कहीं रहने की, कुछ को कहीं रहने की। तो फिर बोन्स जुड़ी हैं उनके साथ, वो भी कहीं रहती हैं, कुछ कहीं रहती हैं। तो जो बोन्स हैं, जो मोरे हैं, उनमें से तो नर्व्स गुजर रही है ना, जी। निकल रही हैं स्पाइनल कॉर्ड से, और जिस पे ब्लड फ्लो डिपेंडेंट है। जी। तो जब वो डिस्टर्ब नहीं होगा, लैक ऑफ ब्लड फ्लो होगा, तो वहां पे चेंजिंग आती है, ऑस्ट्रोफैटिक चेंजेस, डीजेनरेशन, डेसिकेशन, वो बड़े बड़े लफ्ज है ना साइंस में। आप 360 का बता रहे थे और 90 का एंगल हाँ जी, इसमें 360 तो इवॉल्व करता है ना जी, आपकी बिल्कुल। पूरी यूनिवर्स। तो वो ये है, दिस इज 180 मूवमेंट, दिस इज 180 मूवमेंट, एंड दिस इज 90 90 90 एंड 45। ठीक, कितनी एक्सपेंसिव है और आपके पेशेंट कहाँ से आते हैं? मलेशिया में तो बहुत एक्सपेंसिव है भाई, 1500 to 2000 रिंगिट्स, यानी कि 1 लाख रुपया सर लेते हैं ग्रैंड मास्टर। जो मेरे जूनियर्स हैं, दे चार्ज 350 रिंगिट्स, which is more than me, almost more than like 1.5। अगर मैं 10,000 चार्ज करूँ, it's 25,000। तो वो मेरे से डबल एक्सपेंसिव है मेरे जूनियर्स, ठीक है? तो मैं इसको बड़ा चीप बेच रहा हूँ। अगर आपने सिर्फ गर्दन करवानी है, कायरोप्रैक्टर से साइड्स करवानी है अपने नंबर की, और 3-4 हज़ार दे देने हैं, तो मैं समझता हूँ दिस इज नॉट वाइज। यू गो फॉर 365 जॉइंट्स, कि हम पूरा करें, ट्रैक्शन करें और एक एक चीज़ को चेक करें, आपके मसल्स को देखें कि वो क्या प्रॉपरली वर्केबल कंडीशन में है, एटलीस्ट कि जो स्टेबल एंगल है 90 का, उसके ऊपर काम करे या नहीं करे। कोई पेशेंट आपके पास आना चाहिए, पहले अपॉइंटमेंट लेगा या हमारी अपॉइंटमेंट होती है, और जो लोग ज़्यादा जान से आते हैं वो वॉक इन भी आ जाते हैं। रिजवान हमीद मेरा पेज है, और मैं आईटी पे इतना अभी इन्वॉल्व नहीं हुआ था, तो अब मैं होना शुरू हूँ। तो अभी मैंने इंशाल्लाह ताला मैं पेजेस, टिकटॉक और ये सारे कुछ चलाऊंगा। फेसबुक तो मैं ऑलरेडी हूँ, CNM रिजवान हमीद, और यूट्यूब पे भी है CNM रिजवान हमीद, लेकिन इतनी वीडियोस नहीं, लेकिन इंशाल्लाह ताला हम करेंगे अब। और इंस्टा के ऊपर भी है CNM रिजवान हमीद। तो दैट्स डन, बाकी के पेजेस हम इन्फॉर्मेशन दे देंगे उसके ऊपर। Thank you. सर, लव यू मैन, थैंक यू।